हमारे पास वीवो का Y81 है, इसमें लगी है FRP अनलॉक करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे पहले आपको वाईफाई कनेक्ट कर लेना है। किसी भी वाईफाई पे क्लिक कर देना आपको। यहाँ पे आपको लिखना है youtube.com, सिंपली दबाए रखना है आपको। वेब सर्च पे क्लिक करना है। मोबाइल बन गया भाई साहब। इंटर करना आपको सिंपली। सिंपली आपको ऊपर सर्च करना है वेनोम बाईपास। फर्स्ट इंटरफेस पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको 8.9.10 वर्जन का APK डाउनलोड करना है आपको। नीचे आना आपको, FRP बाईपास डाउनलोड करना है आपको। सबसे पहले आपको गूगल अकाउंट मैनेजर इंस्टॉल करना है। सबसे पहले आपको डन करना है। इसके बाद आपको FRP बाईपास APK इंस्टॉल करना है। ओपन करना है आपको, 3 डॉट पे क्लिक करना है, ब्राउज़र सिंक। यहाँ पे आपको वो जीमेल आईडी डालनी है जो आपके पास ऑलरेडी बनी हो, जिसका आपको पासवर्ड याद हो। दिखाना हेलो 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 यहाँ पासवर्ड डाल लेना आप। यहाँ पे आपको पासवर्ड डाल लेना। नेक्स्ट पे क्लिक करना आपको। ये हमारी जीमेल आईडी ऐड हो चुकी है। सिंपली आपको पहले तो ऐसे नहीं हुआ क्या ये? क्या सिंपली आपको रिबूट कर लेना है। फूट गया लग रहा है। नहीं दोस्त, इसका ये रिबूट कर लेना आपको। सिंपली को स्टार्ट करके दिखा देते हैं। ये हमारा ओपन हो चुका है। आगे बढ़ाएंगे तो अंधेला अंधेला दिखने। अरे और लोचा हो गया यार। यहाँ फ़ोन खुल चुका है। FRP हमारा 100% अनलॉक हो चुका है। सेटिंग में आपको मॉडल दिखा देते हैं। ये देख सकते हैं आप, वीवो का 1803 है हमारा। एंड्रॉयड 8.1.0 है। 12G8 प्रोसेसर है हमारा।